सुना था ये शहर कभी सोता नहीं है, तो फिर क्या हुआ जो अब कोई घर से निकलता नहीं है। यहां की ऊंची इमारतों पर लगी लाल रंग की वो छोटी सी बत्ती खफा है आसमान से कि अब कोई जहाज उससे मिलने आता नहीं है। सुना था ये शहर कभी सोता नहीं है। JVLR ने SV रोड को एक खत लिखा है। लिखा है, क्या तुम पर से भी गाड़ियों का आना जाना घटा है? बैंडस्टैंड ने तंग होकर मरीन ड्राइव को लगाया है फोन और पूछा है, क्या ये सन्नाटा तुम्हें खलता नहीं है? सुना था कि ये शहर कभी सोता नहीं है। आराम नगर ने पहली बार इतना आराम देखा है। विरार स्टेशन ने खुद को पहली दफा वीरान देखा है। आजाद मैदान ने कब से आजादी के नारे नहीं सुने। सिद्धि विनायक ने बप्पा के नाम के जयकारे नहीं सुने। हाजी अली के बाहर कतार में अब कोई खड़ा नहीं है। सुना था ये शहर कभी सोता नहीं है। गली का डोसा रोज सुबह सांभर से कहता है, देखो वड़ा पाव आजकल कितना गुमसुम सा रहता है। पृथ्वी कैफे की सुलेमानी चाय तरसती है कि कोई तो उसमें बन का टुकड़ा डुबाए। मंच भी उदास है कि कोई नाटक अब उस पे होता नहीं है। सुना था ये शहर कभी सोता नहीं है। कबूतर खाने वाले कबूतरों के बीच ये अफवाह उड़ी है कि सभी इंसानों ने बंबई छोड़ दी है। पटरियों के एक संगठन ने कार शेड पर ये मुकदमा किया है कि उसने सभी लोकल ट्रेनों को अगवा किया है। दादर की टिकट विंडो पे भी एक अरसे से कोई दिखा नहीं है। सुना था ये शहर कभी सोता नहीं है। शायद बहुत दिनों से सोया नहीं था, इसलिए थक गया था शहर। अब जब इस लंबी नींद से जागेगा तो भागेगा शहर। तब तक कुछ खाकी वर्दी और सफेद कोट वाले इसका ध्यान रखेंगे। पहले अपनी हथेली पे रखेंगे एक वादा, फिर उसी हथेली पे जान रखेंगे। हम तुम भी घर बैठेंगे और इत्मीनान रखेंगे, क्योंकि वक्त से बड़ा हथियार कोई और होता नहीं है। पल भर को थकता तो है शहर, उम्र भर को सोता नहीं है।